जैसे कल के वीडियो में हम लोगों ने नेम ऑफ एनिमल विद पिक्चर सीखा था, जो हमारी आज की वीडियो उसमें हम लोग नेम ऑफ बर्ड सीख रहे हैं। और जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दे, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो हम लोग अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारे पास जो इस वीडियो का फर्स्ट बर्ड है वो है पीकॉक। हम लोग पीकॉक लिखना सीखते हैं। पी ई ए सी ओ सी के, PEACOCK, पीकॉक। पीकॉक मीन्स मोर। फिर पीकॉक के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट बर्ड है वो है स्पैरो। हम लोग स्पैरो लिखते हैं SPARROW। स्पैरो, स्पैरो मीन्स चिड़िया। फिर स्पैरो के बाद हमारे पास ईगल। हम लोग ईगल लिखते हैं EAGLE। ईगल, ईगल मीन्स शाइन। फिर ईगल के बाद जो हमारे पास है वो है हैन। हम लोग हैन लिखते हैं HEN। हैन, हैन मीन्स मुर्गी। फिर हैन के बाद जो है हमारे पास नेक्स्ट वो है डक। हम लोग डक लिखते हैं DUCK, डक। डक मीन्स बत्तख। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को दोबारा याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो हम लोग अपने नेक्स्ट बर्थडे की तरफ चलते हैं। तो जब हमारे पास अपना नेक्स्ट बर्थडे वो है वल्चर। हम लोग वल्चर लिखते हैं VULTURE, वल्चर। वल्चर मीन्स गिद्ध। फिर वल्चर के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट है पैरट। PARROT, पैरट। पैरट मीन्स तोता। फिर इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट बर्ड है पिजन। PIGEN। पिजन, पिजन मीन्स कबूतर। फिर जिसके बाद हमारे नेक्स्ट बर्ड है वो है आउल। OWL, आउल। आउल मीन्स उल्लू। फिर इसके बाद हमारे पास जो लास्ट बर्ड बचता है वो है क्राउ। CROW, क्राउ। क्राउ मीन्स कौवा। और इसी के साथ साथ हमारी वाली वीडियो यहाँ पर ख़त्म होती है। इस वीडियो में हम लोगों ने नेम ऑफ बर्ड सीखे। तो मुझे उम्मीद है आपको हमारी वाली वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, उससे मेरा हौसला बढ़ता है। Thanks for watching. Subscribe for more videos.